गाइज़ मैंने 3 महीने पहले एक वीडियो बनाई थी कि इमोजी कहाँ से डाउनलोड करते हैं। इस पे आप सबने बहुत सारा प्यार दिया, ठीक है। 3000 व्यूज़ यहाँ पे आपने इस पे क्रॉस करवा दिए, ठीक है। तो एक भाई का कमेंट आया है कि भाई जो इमोजी हम ऐड करते हैं वीडियो में तो उसमें पॉप वाला साउंड आता है, ठीक है। तो उस साउंड को कैसे डाउनलोड करें? तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कर लीजिएगा और चैनल पे नो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों आपको क्या करना है, यूट्यूब पे आपको सर्च करना है पॉप साउंड इफेक्ट। इतना आप अगर आप यूट्यूब पे सर्च करते हो तो आपको बहुत सारा यहाँ पे जो है पॉप साउंड का बहुत सारी वीडियोज आ जाएंगी। तो आपको यहाँ पे एक वीडियो शो होगी ये वाली, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये वाली, ठीक है। तो ये वाली जो है आपको डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है। कॉपीराइट फ्री वीडियो गाइस, आपको ये डाउनलोड कर लेनी है और अपनी वीडियो को जब एडिट करते हो तो आपको उसमें ऐड कर देना है, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।